और देखो एकदम रियल टीयर डाउन है भाई। इतना तोड़ने फोड़ने में भाई। देखो भाई इसको भाई यहाँ पे एकदम रियल टीयर डाउन है भाई। और भाई देखो यहाँ पे टैंक भी है। टैंक वैसे तो हम लोग फिलहाल से नहीं तोड़ सकते लेकिन बैठ सकते हैं। खैर छोड़ो। और मैंने अभी हेलीकॉप्टर को यूज़ किया था और पता नहीं मुझसे अच्छे से कंट्रोल ही नहीं हुआ और वो क्रैश हो गया। लेकिन यहाँ पे बॉक्स का रहता है, इसमें सब कुछ रहेगा, सब कुछ से इसको इतना मज़ा है। ये बहुत मज़ेदार है भाई। मैं बस इतना कहना चाहूँगा भाई। चलो भाई चलो। अरे भाई मैं इधर क्यों नहीं जा पा रहा? मैं इधर गाड़ी से जा सकता हूँ क्या? क्या मतलब है यार? हमें एक गाड़ी चाहिए भाई। कूद जंप भी नहीं कर पा रहा। तो भाई वहाँ पे क्या था भाई? अबे यार यहीं पर तो था वो। अब पता चला मैं फंस क्यों गया था। अब पता चला यार। अब भाई मैं दूसरी गड्ढे में गाड़ी को हमारे अलावा कौन करेगा? अगर हम ना जहाँ पे होते वहाँ पे एक धमाका तो होता ही है। ये देखो भाई हम लोग भी जल जाएंगे इसके चक्कर में। देखो भाई हो गया। ये देखो ये पर भी एक गाड़ी को ठोक कर रखा है भाई। इधर से भी पीछे से भी लग गया और आगे से भी। ये देख मैं नहीं लेना कोई साइज का। हमारे को पूरा खिला सके।